लाखों करोड़ों दुरूद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको वेंटिलेटर मशीन के मुताल्लिक मालूमात दूंगा। इसके अलावा लफ्ज़ करंटीनिया आजकल इस्तेमाल हो रहा है कोरोना के हवाले से, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सी जुबान का लफ्ज़ है और किस लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। वेंटिलेटर का काम फेफड़े में ऑक्सीजन दाखिल करना है और जिस्म से कार्बन डाइऑक्साइड का इखराज करना है। ये बजाते खुद किसी बीमारी का इलाज नहीं, बल्कि किसी इलाज के दौरान इस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब मरीज को सांस लेने में दुश्वारी हो या वो खुद से सांस ना ले पा रहा हो। इनमें से निमोनिया सबसे अहम है, जो कि कोरोना की बदतरीन किस्म है। अस्पताल में माहिर डॉक्टरों की निगरानी में वेंटिलेटर को एक ट्यूब की मदद से मरीज के निज़ाम तनफ़्फ़ुस से जोड़ दिया जाता है। ज्यादातर वेंटिलेटर को चलने के लिए बिजली की जरूरत होती है, लेकिन कुछ वेंटिलेटर बैटरी पर भी काम करते हैं। वेंटिलेटर का मकसद ये होता है कि मरीज को इस वक्त तक सांस की फराहमी मुमकिन बनाई जा सके जब तक वो इसको इस काबिल ना कर दे कि मरीज खुद ब खुद सांस लेने लग पड़े। कोरोना वायरस की सूरत हाल से निपटने के लिए पाकिस्तान के पास कुल कितने वेंटिलेटर हैं और इनके कम होने की वजह क्या है, ये भी मैं बताता चलूँ आपको। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ पंजाब के मुताबिक लाहौर के सर्विस अस्पताल में आइसोलेशन सेंटर के पास 6 से 8 वेंटिलेटर हैं। सबसे ज़्यादा वेंटिलेटर पंजाब के शहर गुजरात के अस्पताल अजीज भट्टी में 15 हैं। इसके अलावा बहावलपुर में 7, रावलपिंडी में 8, उकाड़ा में 8, मियावाली में 5, रहीम यार खां में 6 और मुख्तलिफ जगहों पर 1 या 2 की तादाद में वेंटिलेटर मौजूद हैं। इसके अलावा बखर, झंग, कसूर और लोधरा के अस्पतालों में किसी किस्म का कोई वेंटिलेटर मौजूद नहीं है। इनकी तादाद इतनी कम होने की वजह यह है कि एक छोटा सा वेंटिलेटर भी 10 से 15 लाख की मालियत का है। अगर बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी में वेंटिलेटर खरीदा जाए तो उसकी कीमत 50 लाख तक होती है। लफ्ज़ करंटीनिया अरबी जुबान का लफ्ज़ है, जिसका इस्तेमाल सेहतमंद लोग और बीमार लोगों की नकलो हरकत को रोकने के लिए किया जाता है, ताकि कोई भी वबाई मर्ज एक से दूसरे इंसान में मुंतकिल ना हो सके।